कब से दर्द है आपको? मेरे को 3-4 दिन से दर्द है। ट्रैवल किया था एक्चुअली देहरादून गए थे। देहरादून के लिए, ठीक है, डन। बिल्कुल लूज लूज लूज। ये भी है ना? हाँ। ये इस साइड क्या करना? इस साइड कम है, इस साइड ज़्यादा है, ठीक है। पूरी बॉडी ढीली, बस एकदम रिलैक्स, बिल्कुल रिलैक्स, बस रिलैक्स रिलैक्स, बस। या बिल्कुल नॉर्मल, नाक से लेके मुंह से छोड़िए, बस।